एक बार एक मरीज अपनी बीमारी लेकर डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने पूछा, हाँ जी, आपको क्या बीमारी है? तो मरीज बोला, डॉक्टर साहब पहले आप वादा करो कि आप हंसोगे नहीं। हाँ ठीक है, नहीं हंसूंगा, ओके प्रॉमिस। मरीज ने अपनी दोनों टांगे दिखाई जो गन्ने जितनी पतली थी। डॉक्टर को ये देख के हंसी आ गई। आपने तो ना हंसने का वादा किया था। अच्छा सॉरी, अब तकलीफ बताओ। डॉक्टर साहब ये सूझ गई है। भाग जाले, तो आया ही हंसाने के लिए।